पार्ट 2 में जानते हैं न्यूबॉर्न बेबी के हियरिंग टेस्ट के बारे में। ये एक पेनलेस टेस्ट और बहुत जल्दी होने वाला टेस्ट है। इसे दो तरह से किया जाता है। पहला ऑटो अकूस्टिक एमिशन टेस्ट। इसमें बच्चे के कान में एक छोटा सा ईयरपीस लगाया जाता है और हल्की सी ध्वनि भेजी जाती है। फिर कान के अंदर से आने वाली प्रतिक्रिया मशीन मापती है। दूसरा ऑटोमेटेड ऑडिटरी ब्रेन स्टेम। इसमें बच्चे के सर या कान पर छोटे स्टिकर जैसे सेंसर लगाए जाते हैं, फिर हल्की आवाज दी जाती है। इसमें ब्रेन की प्रतिक्रिया मापी जाती है। दोनों मेथड्स में किसी भी तरह का दर्द नहीं होता। यह टेस्ट तुरंत बच्चे के सुनने, बोलने की क्षमता बता देता है। यह टेस्ट इसीलिए जरूरी है क्योंकि बच्चा शुरुआत में सामान्य लगता है, बट देर से पता चलने पर बच्चा देर से बोलना सीखता है, जिससे ब्रेन लैंग्वेज प्रोसेसिंग में पीछे रह जाता है। वैसे यह टेस्ट जन्म के 24 तो 48 घंटे के अंदर कर दिया जाता है। पार्ट 3 में जानेंगे जॉन्डिस टेस्ट के बारे में।